फ्रेंड्स हैप्पी मॉर्निंग, नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं प्लांट किंगडम की बहुत ही यूनिक रेमेडी। इसका नेम है संबुकस नाइग्रा के नाम से जानी जाती है। इसका कॉमन नेम है एल्डरबेरी कहा जाता है। फ्रेंड्स, यह एक बहुत ही यूनिक रेमेडी है। स्पेशली ये काम करती है रिस्पिरेटरी डिसीजेस के ऊपर काम करने वाली रेमेडी हो, चाहे अपर रिस्पिरेटरी डिसीज हो या लोअर रिस्पिरेटरी डिसीज हो। फ्रेंड्स, उस दोनों में ये काम करती है और ये बहुत अच्छा काम करती है। अस्थमेटिक पेशेंट के ऊपर काम करने वाली रेमेडी है। इस सफोकेशन के ऊपर काम करती है जिनको सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, वूपिंग कफ, ट्यूबरकुलोसिस और इसके साथ साथ ये हॉर्सनेस ऑफ वॉइस के ऊपर इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। फ्रेंड्स, डिटेल में हमने वीडियो बनाए हैं, आप उसको जरूर देखें।